एक से एक बड़े रत्नों का जिसमें समाया सार है, चार खंड के अधिपति ने भी समझा जिसका सार है। छोड़ की धन संपत्ति छोड़ दिया जिसने माया जाल है, जिनकी गाथाओं से गौरवित होता आज पूरा जैन समाज है। श्रमण भगवान महावीर स्वामी को वंदन नमस्कार करने के पश्चात उन्हीं की आज्ञा में विचरण करने वाले गुरु भगवंतों के चरणों में कोटि कोटि वंदन। हमने पिछले जन्म में पुण्यवाणी की है कि हमें मनुष्य भव मिला, जैन धर्म मिला और महापुरुषों का सानिध्य प्राप्त हुआ, और इस प्रयोजन पर्व में धर्म आराधना करने का और अपने सारे सांसारिक कार्य को छोड़ पापों को धोने का शुभ अवसर प्राप्त हो सका। तवस्वरी पर्व हमारे जैन धर्म का सबसे बड़ा पर्व है, या यह कहे तो भी अतिशयोक्ति नहीं होगी कि प्रयोजन पर्व सब पर्वों का राजा है और तप त्याग तपस्या से मलिन आत्मा को पवित्र करने की सबसे कारगर औषधि है। समा वीरस्य भूषणम् अर्थात समा वीरों का आभूषण है, कायर का व्यवहार नहीं, क्योंकि समा करना हर किसी के बस की बात नहीं। समा वो ही कर सकता है जिसका दिल बहुत बड़ा हो और जो जीव बहुत हलुकर्मी हो। पक्षी कहता है गगन बदल गया है, बुलबुल कहती है चमन बदल गया है, भगवान की वाणी वही की वही पंचम आर्य में जीवों का मन बदल गया है। आज हम एक दूसरे से क्षमा मांगते हैं और पिछले पापों की आलोचना करते हैं, पर क्या हम उन लोगों से क्षमा मांग पाते हैं जिसका दिल हमने कभी वास्तव में दुखाया हो या जिससे हमने कभी कुछ छिपाया हो? तो आज सबसे पहले उनसे क्षमा मांगने का प्रण लेते हैं और अपने पापों की सही रूप में आलोचना करते हैं, और यह प्रण लेते हैं किसी जीव का बनते कोशिश दिल नहीं दुखाएंगी और सभी जीवों को क्षमा दान देगी। दिन वो आज आया है, सब जीवों को खमाने का वक्त पास आया है। मिच्छा में दुकड़म करते हम 84 लाख जीवियों से, खमत कारणा कर पापों को धोने का पर्व सवस्वरी आया है। धर्म जीवन की डूबती नौका को पार कराने वाला है, इसलिए हम लक्ष्य रखें कि धर्म सिर्फ प्रयोजन के 8 दिनों में नहीं बल्कि हर दिन करें, ताकि आत्मा हमेशा धर्म से प्रकाशमय रहे और पापों से दूर रहे। अंत में इतना ही कहना चाहूँगी, संसार गहरा समुंदर है, डूबते हुए जाना है, ले लो धर्म की शरण, भवजल को मिला किनारा है, झूठे रिश्ते नाते स्वार्थ का नज़ारा है, पंचम आर्य में कौन सुख से रह पाया है, धर्म का मार्ग प्रशस्त मिला कितनों को किनारा है, अहिंसा की पगडंडी हर रोज यहाँ होता नया सवेरा है, अंबर मुस्कुराता है धरती पाल बिछाती है, धर्म की पगडंडी पे तो कोयल भी सदा मुस्कुराती है, धर्म की पगडंडी पे तो कोयल भी सदा मुस्कुराती है।